दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है। जब आपने नया फ़ोन ख़रीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना कि डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में। और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं ना, तो आपका फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो वह सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और गाइस कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहिए। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को इनक्रीज कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा तेज कर सकते हो। तो उसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। जब आप अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करते हो दोस्तों, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग होता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका वॉल्यूम बटन वाला ये सेटिंग होता है, ये आपके फ़ोन के अंदर कम हो जाता है। तो इस तरीके से आपको अपने हिसाब से बढ़ा लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ वॉल्यूम बटन में इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ आपके फ़ोन में अगर रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो आपको मीडिया वॉल्यूम पे कर देना है, ठीक है। यहाँ पे ये दूसरा सेटिंग है। उसके बाद यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे एक सेटिंग होता है एडिशनल सेटिंग, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा, जिस सेटिंग का नाम होता है एक्सेसिबिलिटी, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा मोनो ऑडियो के नाम से। ये सेटिंग आपके फोन के अंदर बंद होता है, ये मोनो ऑडियो वाला सेटिंग को ऑन कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपका तीसरा नंबर सेटिंग हो गया दोस्तों। अगर अभी भी आपका फोन का स्पीकर का आवाज़ दोस्तों नहीं बढ़ रहा है, तो होता क्या है कि हम सबके फोन के स्पीकर के अंदर यहाँ पे डस्ट या कचरा घुस जाता है। तो आपको करना क्या है दोस्तों, आप घर में सुई या पिन होगा उसको ले लेना है, और इस तरीके से आपको अपने फ़ोन के स्पीकर के अंदर लगा लगा कर हॉल को साफ कर देना है। इस तरीके से दोस्तों अगर आप लगा लगा कर साफ कर देंगे तो आपका फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बढ़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये चौथे नंबर की सेटिंग है दोस्तों। अगर अभी भी दोस्तों अगर आपका फ़ोन का आवाज़ नहीं बढ़ रहा है तो आपको प्ले स्टोर पर एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। उस एप्लीकेशन का नाम है सुपर वॉल्यूम बूस्टर। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और इसे ओपन कर लेना है। जब आप इसे ओपन करेंगे, यहाँ बटन होता है, इस बटन को ऑन कर देना है। जैसे ऑन करेंगे यहाँ पे 125%, 150%, 175 मैक्स पे आपको नहीं करना है दोस्तों। अगर आप ये पांचों सेटिंग को इनेबल कर ले तो आपका फोन का स्पीकर है ना, वो बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे हैं। आपका फोन का आवाज़ बढ़ जाता है, हमारी वीडियो को देखकर दोस्तों अगर आपका फोन का आवाज़ बढ़ जाता है तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो।